करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों मैं हूँ ऑनर ऑफ रियल ब्लैक स्मिथ स्किल्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आज जनाब मैंने ये सैंड सिकल यानी रेती की दरांतियाँ तैयार की हैं जनाब। ये आपके सामने इंशाल्लाह ये वीडियो आपको यूट्यूब पे भी मिल जाएगी। इंशाल्लाह आज हमने न्यू वीडियो बनाई है, वो भी इंशाल्लाह हम 1-2 दिन तक यूट्यूब पे अपलोड कर देंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि ये दातरी कैसे बनती है, ठीक है जनाब। हमने सबसे पहले जनाब ये आई थिंक स्पेशल किस्म का दस्ता हमने चूज़ किया है, ठीक है। तो जनाब दस्ते की हमने फिर वो रेती यानी रेती के साथ इसकी लड़ाई की है, ठीक है। उसके बाद हमने जनाब पित्तर का फूल जनाब ये काट के इसके ऊपर लगाया है, ठीक है। तो उसके बाद जनाब हमने ये सिकल रेडी की है, ठीक है। तो जनाब हमने ये बिल्कुल स्पेशल दातरी हमने तैयार किया है, ये रेती की दातरी है, ठीक है। तो जनाब आई थिंक मैंने आज सुबह तकरीबन 12 दातियाँ बनाई है, ठीक है। तकरीबन 1 दर्जन दातियाँ मैंने सुबह की बनाई है आज। तो इसके देखो आपके सामने कितना पसीना आया हुआ है, ठीक है। ऊपर से इतनी गर्मी भी है। तो जनाब ये मैंने 1 दर्जन बनाई है, उसमें से एक अभी भी सेल की है, ठीक है। तो जनाब ये 4 दातियाँ अभी जा रही हैं हमारी तहसील से आलमगीर में, ठीक है। उसके बाद हमारे पास 7 सिकल्स रह जाएंगी इंशाल्लाह। अभी गर्मी बहुत है यार, अभी तो उस तरह से सिकल बन नहीं रही जिस तरह हम सर्दियों में बनाते हैं, ठीक है, हमारी जो एवरेज है। तो बाकी जनाब हमारे पास सैंड सिकल भी पड़ी हुई है, आई थिंक सैंड सिकल जी है, ठीक है। आई थिंक ये सेम रेती की तरह ही है, ठीक है। तो बस जनाब जो लोहा है ना, इंशाल्लाह हम लोहा बहुत गारंटी वाला लगाते हैं, हम इस अपनी चीज़ की भरपूर गारंटी भी देंगे, ठीक है। तो जनाब आपके सामने ये सिकल पड़ी हुई है, ठीक है। तो कोई भी भाई अगर जनाब हमारी गारंटी को जनाब गलत साबित करेगा जनाब, उसको हमारी तरफ से ऐलान है कि 10,000 रुपया कैश दिया जाएगा उसको, ठीक है। हमारी जनाब गारंटी में अगर कोई भी बंदा नुक्स निकालेगा, ठीक है जनाब। अल्हम्दुलिल्लाह जनाब ये हमारी जनाब शॉप आई थिंक ये मार्केट ना 1 आई थिंक 1995 में बनी थी, ठीक है। तो जनाब तब से लेके आज तक जनाब हमारी ये शॉप वाहिद ऐसी शॉप है जो तब से लेके आज तक जनाब चल रही है, ठीक है। तो जनाब बाकी आपके सामने किसी तारीफ के मुताबिक तो हम है नहीं है, ठीक है। तो जनाब सबसे पहले हमारे वो दादाजी वो इस शॉप पे काम करते थे, ठीक है। तो जनाब वो एक दरांती बनाते थे, ठीक है। वो रेती का होता था, ठीक है। उसको ना वो सिंग का दस्ता लगाते थे, जो भैंस का सिंग नहीं होता उसका दस्ता लगाते थे, ठीक है। तो जनाब वो इतनी लाइट वेट थी कि एक कबाब भी वो दातरी उठा के लेके जा सकता था, ठीक है। तो जनाब वो पूरे ज़िले में चैलेंज करते थे कि अगर मेरे जैसी दातरी कोई भी बंदा बना दे तो मैं जनाब ये काम करना छोड़ दूंगा, ठीक है। तो जनाब इसलिए हमारा वो ना नस्ल दर नस्ल काम चलता आ रहा है, ठीक है। पहले परदादा जी दादाजी अब्बा जी, फिर उसके बाद हम काम स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो जनाब हमारा ये आई थिंक ख़ानदानी काम है। तो जनाब इसलिए हम जनाब चीज़ ऐसी बनाते हैं कि हर बंदे को पसंद आती है, ठीक है। तो बाकी जनाब आपके सामने आई थिंक ये सिकल हमने रेडी की हैं। ज़ाहिर सी बात है जैसे तो आप इस फील्ड में हैं तो आप भी इस दातरी को पसंद करेंगे, ठीक है। दातरी का रुख, दातरी का नमूना जनाब ये सैंपल आपके सामने सब आई थिंक अगर आप भी इस फील्ड में इंटरेस्टेड है तो आप बिल्कुल लाजम पसंद करेंगे, ठीक हो गया। तो बाकी जनाब इसके बाद इंशाल्लाह हमने कल 1 भिजवाया था आर्डर सियालकोट में, ठीक है। तो इंशाल्लाह अभी आर्डर तो 2-3 पास मेरे पास अभी आए हैं, लेकिन गर्मी की वजह से काम नहीं कर पा रहा। ज़ाहिर है आपके सामने अभी पता है कि इतनी गर्मी है पाकिस्तान में, तो पसीना में जनाब आपके सामने है यार। तो बाकी जनाब मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। और बाकी जनाब अगर आपको ये दातरियाँ चाहिए तो आप जनाब नीचे कमेंट करके जनाब पता कर सकते हैं, डिटेल आपको मिल जाएगी। तो बाकी जनाब इंशाल्लाह अच्छी दातरी आपको मिलेगी, ठीक है जनाब। लोकल चीज़ हम रखते नहीं है कि आई थिंक जो दें गाहक फिर आगे से जरा अगर हम एक दफ़ा किसी को लोकल चीज़ देंगे ना तो हमारे पास दोबारा किसी ने भी नहीं आना, ठीक है। वो 10 बंदे हमारे और तोड़ेगा कि यार फलाना चीज़ लोकल है बेकार है आपने नहीं जाना होगा, ठीक है। तो अगर जब हम चीज़ ये एक अच्छी क्वालिटी की बना के देंगे किसी को, फॉर एग्जाम्पल आप ही हमसे चीज़ लेके जाते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ अगर अच्छी होगी आपने अपने साथ 10 बंदे और लेके आने हमारे पास, ठीक है। आपने कहना यार फलान जगह चीज़ बहुत अच्छी मिल रही है। तो इसलिए जनाब जो भी आई थिंक दुकानदार सुन रहे हैं तो मैं उनको ये मशवरा दूंगा जनाब आप अपने कारोबार में कोई भी मिलावट ना करें, ठीक है। जो चीज़ यार आप लोकल है वो आप गाहक को बताएं ये लोकल है, इसकी मैं गारंटी नहीं दूंगा। और जो चीज़ अच्छी है आप गाहक को उसकी गारंटी भी दे तो ग्राहक भी मुतमिन होगा यार, तो चीज़ भी वो आपकी लेके जाएगा। तो इंशाल्लाह जनाब उस वक्त काम करते हुए मज़ा आए यार, आप ऐसी चीज़ दे उसे काम करते हुए मज़ा आए। तो बाकी जनाब वीडियो आई थिंक लंबी हो गई है, तो मैं भी उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। तो दोस्तों जनाब इंशाल्लाह मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। इंशाल्लाह ये सिकल कैसे बनती है ये वीडियो भी हम इंशाल्लाह 1-2 दिन तक अपलोड करेंगे। तो अब तक दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।